क्या नाम है आपका? अनीस बानो। अच्छा, कहाँ रहती हैं? बराबर। अच्छा, क्या समस्या रहती थी आपको? खांसी थी अच्छा, खांसी बहुत आती थी। बहुत। अच्छा, लगभग कितने दिन तक एक बार खांसी आती थी, तो कितने दिन तक अरे रहती थी? हफ्तन एक अच्छा। एक हफ्ता हो जाता खांसी में। अच्छा, फिर दवा कहीं से खाती थी? हाँ, ये गाँव में से खाए, यहीं से कोई फायदा ना हुआ। अच्छा। फिर लास्ट में नवाबगंज जाने पड़ता है 2 बार 3 बार, फिर कहीं अच्छा, जाके आराम कुछ होता था। होता था। अच्छा, खांसी की समस्या ही होती थी। बहुत। अच्छा, दर्द भी होता था खांसी में कहीं? खांसी में, पसरी में दर्द, सिर अच्छा। में दर्द अच्छा। काफी। अच्छा, हाँ, तो जब हमारी दवाइयाँ यूज़ करी आपने? फिर तो कतई सही है, एक है शीशी में कतई सही है, समझ ले। आज अच्छा। तक खांसी ना आई है। जब से कतई सही है खांसी उसी, कतई कहीं में कुछ ना आए। एक शीशी में सही हो गई? बस एक ही शीशी में सही है, कतई आप बिल्कुल खांसी नहीं है? कतई नहीं, बिल्कुल ना है। अच्छा, चलिए ठीक है।